कैसे क्या हुआ? गरीना ने क्यों बंद कर दिया? तेरी आईडी बैन कर दी भाई। मैं तो हैक भी नहीं लगाता था, मैं भी तो बॉडी शॉट ही मारता था। अच्छा भाई, चल भाई मेरे साथ हाँ खेलना भाई, चाहेगा? यार ये मेरी आईडी नहीं है, मेरे दोस्त की आईडी है। अच्छा भाई, अच्छा। ये मेरी दूसरी आईडी है, मतलब अच्छा चल कोई मैं ना, एक चल। चीज चाहता, क्या ये चाहता है? मेरी भाई, मुझे लॉली मोड चाहिए। हेलो वाली। लॉली मोड लॉलीवुड अभी कहाँ आया है भाई? आपके पास यार बढ़िया है, इमोट्स वगैरह है यार। भाई अभी मेरे पास यार डायमंड नहीं है भाई। सही कह रहा हूँ। अच्छा चल भाई खेलते हैं, चल चालू कर भाई, चालू कर। चल, देखते हैं। लॉन्ग गुल्फ लगा लेना, लॉन्ग गुल्फ खेलते हैं। यही लगा मैंने भाई। आपका गेम अरे प्ले देखना है वी आर रैंक लगा यार। भाई, फिर रैंक पुश करवाओगे मेरे? हाँ भाई हाँ। चल चल स्टार्ट कर, स्टार्ट मुझे कर। भी हीरोइक पे जाना है। ठीक है भाई, ठीक है। तो कैसे क्या हुआ था भाई? तेरी आईडी कैसे बैन हो गई? पता नहीं भाई क्या हुआ, मैंने से गेम खेल रहा था। किसी हैकर के साथ खेल रहा था क्या भाई? अब 15 मिनट की गेम ही पता क्या हुआ था? हाँ भाई बता बता। मेरे गेम में खेल रहे थे CS। हाँ भाई। Battle पता Royale. नहीं कैसा Battle बंदा Royale आया, style. बड़ी खतरनाक गेम खेल रहा है। अच्छा भाई, तू पता नहीं क्या। तेरी साइड में था वो बंदा? हाँ, मेरी साइड में था। अच्छा तो हैकर था इसका मतलब, है ना? हाँ भाई, चल और कोई उसके नहीं। बाद जब मैंने सुबह गेम खोली भाई, ये मेरी आईडी दूसरी आईडी है, ये मेरी फर्स्ट आईडी है, मेरी 3 आईडी है। चल भाई कोई ना, इस पे भी हीरोइक पहुंच जाएगा यार। ऐसी बात नहीं है यार। भाई मैं तो नूबड़ा हूँ यार, मेरे से खेल नहीं पाता यार मैं। बस मेरे पास अच्छे कपड़े हैं, मेरा गेम प्ले टट्टी लेवल है। अरे यार तेरे पास इमोट नहीं है एक भी? बस ये हाथ जोड़ने वाला इमोट है, वो जो फ्री में मिला था। अरे यार तो क्या हुआ यार? वो जो फ्री का बंडल होता है ना, वो बाद में महंगा बिकता है यार, गरीना डायमंड में बेचती है, तुझे तो नहीं पता क्या? पता है भाई। हाँ भाई, वो रियल बंडल बन जाएगा, क्या पता यार। हाँ भाई, ये भी हो सकता है। हाँ भाई यार, जो भी मिस कर दे रहे हैं भाई फ्री का बंडल इमोट, वो बाद में पछता रहे हैं यार, 500-600 डायमंड दे के खरीद रहे हैं। भाई मैं जो भी होता है, नया चीजें आती हैं गोल्ड रॉयल में, गोल्ड में जो मिलता है मैं सब कुछ निकाल लेता हूँ। अच्छा भाई, चल अच्छी बात है भाई, ऐसे ही करना चाहिए। अरे यार इसको भी अभी जाना था। किसको? अरे यार वो क्या कहते हैं, हमने ब्लूटूथ लगाया हुआ है ना, उसका बैटरी ख़त्म होने वाला है। फोन का? नहीं, फ़ोन का तो बैटरी है अभी, वो जो ब्लूटूथ लगाया हुआ है वो उसका। अच्छा, ये भाई गाड़ी में बैठ दो, मैंने पीछे सीट पे बैठ गया, गाड़ी चला लो। अरे यार, मेरे पास गाड़ी वाला कलेक्शन लगाया नहीं है भाई।
आपके पास तो कितनी अच्छी गाड़ी की स्किन है, मेरे पास तो यार। हाँ यार भाई एक गन पता नहीं यार मेरे को कैसे मिल गई है यार। कैसे? ये जो मेरा छोटा भाई है ना, हाँ यही गाड़ी की स्किन खरीदा होगा भाई। मेरे को तो खुद नहीं पता है कहाँ से आई। क्रिमिनल भाई यार, भाई मैं तो नूब रहा हूँ, मेरे पास कहाँ से हो जाएगा क्रिमिनल? अरे मेरे पास यही बंडल है, ये भी मैंने मस्त खरीदा है। अरे नहीं बंडल के नहीं, मैं वो बात कर रहा हूँ। वो है क्या कहते हैं। चलो भाई चलना है। हाँ भाई किधर है बे? घर के अंदर के मार रहा है मुझे, बहुत डर लग रहा है। पूरा गोली करके मारो। अरे अरे किधर भाई मैं रिवाइव करता हूँ, मैं रिवाइव करता हूँ जाके। ठीक है भाई ठीक है यार। ये किधर से मार रहा है यार, स्कोप लगा के। मैंने देखता हूँ भाई। कितने का? कितने का मैंने लगा भाई तेरा? हेलो हेलो भाई। हाँ भाई अभी रुक जा यार भाई, एक मिनट बाद अभी आ रहा हूँ। ठीक है भाई? ठीक है भाई। हाँ भाई 1 मिनट बाद 1 मिनट बाद।